तोते का एक परिवार एक हरे भरे जंगल में पेड़ों पर ऊंचे तोतों का एक जीवंत परिवार रहता था। परिवार में एक प्यारे माता पिता तोता और उनका प्यारा बच्चा तोता शामिल था। वर्षा का आगमन, बरसात का मौसम आ गया। भारी बारिश लेकर आया जो कई दिनों तक चली। माता पिता तोते को पता था कि उन्हें अपने बच्चे को गीले और ठंड से बचाने की जरूरत है। एक आरामदायक घोंसला बनाना। माता पिता तोते ने लगन से एक मजबूत पेड़ की शाखाओं और पत्तियों के भीतर एक आरामदायक घोंसला बनाना शुरू कर दिया। उन्होंने अपनी मजबूत चोंच का उपयोग टहनियों, पत्तियों और नरम पंखों को एक साथ बुनने के लिए किया, जिससे उनके बच्चे के लिए एक जलरोधी आश्रय तैयार हुआ। बच्चे को सूखा रखना। जैसे ही बारिश हुई, तोते के माता पिता ने धीरे से अपने बच्चे को अपने पंखों से ढक दिया, जिससे बच्चे को बारिश की बूंदों से बचाया जा सके। तोते का बच्चा अपने माता पिता के आलिंगन में सहज और गर्म महसूस कर रहा था। भोजन ढूंढना। अपने बच्चे की देखभाल करते समय माता पिता तोता भोजन ढूंढना नहीं भूले। वे बच्चे को खिलाने के लिए स्वादिष्ट फलों और बीजों की तलाश में बारिश की फुहारों के बीच बाहर उड़ गए। लोरी गाना। घोंसले के अंदर तोते के बच्चे ने अपने माता पिता की लोरी की सुखदायक धुनें सुनी। तूफानी मौसम के दौरान धुनों ने नन्हे बच्चे को सांत्वना और आश्वस्त किया। जीवन का पाठ पढ़ाना। बारिश में ब्रेक के दौरान माता पिता तोते ने बच्चे को चारा ढूंढने, उड़ने और जंगल की सुंदरता के बारे में महत्वपूर्ण सबक सिखाए। बच्चे ने उत्सुकता से देखा और सीखा। वर्षा ऋतु का अंत। जैसे जैसे सप्ताह बीतते गए, बारिश का मौसम कम होने लगा और जंगल एक बार फिर से धूप और जीवंत हो गया। एक मजबूत बंधन। माता पिता तोते के अटूट प्यार और देखभाल ने उनके बच्चे को शारीरिक और भावनात्मक रूप से मजबूत होने में मदद की थी। दोनों के बीच का रिश्ता अटूट था। पारिवारिक रोमांच। बरसात का मौसम खत्म होने के साथ तोतों का परिवार साफ आसमान में एक साथ उड़ गया, हरे भरे जंगल की खोज की और प्रकृति की सुंदरता का आनंद लिया। इस कहानी में बरसात के चुनौतीपूर्ण मौसम के दौरान अपने बच्चे के प्रति तोते के माता पिता के समर्पण और प्यार ने न केवल बच्चे को सुरक्षित रखा, बल्कि उन्हें मूल्यवान जीवन सबक सीखने में भी मदद की और एक मजबूत पारिवारिक बंधन बनाया जो जीवन भर बना रहेगा।